हाँ, हम तो सोएंगे, हम तो सोएंगे। आहा, हम तो इनको मजा चखाएंगे, हम तो इनको मजा चखाएंगे। क्यों भाई? अरे मैं तो सो गया। चलो अभी तो रात भी है एक तो, और ये भी सो के है, तो हम थोड़ी देर बाद सुबह होने के बाद उठते हैं। चलो भैया, अब हम पानी पीने चलेंगे। चलो पानी पियो, पानी पानी पियो, पानी पानी पियो, पानी पानी। जिसको दीजिएगा, अब हम इनको मजा चखाएंगे। या भागो भागो, चलो अभी इसके पीछे छुप जाएंगे। या छुप गए। अरे तुझे क्या गया? अरे हमको किसने गिराया भैया? हमको किसने गिराया? तुमने नहीं? तुमने नहीं गिराया ना मुझे? नहीं। हाँ। चलो अब हम एक नाटक करेंगे, सोने का नाटक। चलो सो जाओ, सोने का नाटक करेंगे अब हम। मदर हम तो इनको खड़ा करेंगे। अरे तुम्हारा तो ये नाटक था। हम दोनों को, हम आज से ऐसा नहीं करेंगे। अब हम आपके दोस्त बनना चाहते हैं। क्या आप हमारे दोस्त बनने के लिए तैयार है? हाँ, तैयार हूँ, और मैं भी तैयार हूँ। तो चलो, हमें माफ कर दो, अभी हम आगे से ऐसा कभी नहीं करेंगे। अच्छा, तो हम अब सोने के लिए चलें।